Very good morning, dear modern stars. How are you all? I hope you all are fine. Students, take out your science book. हम अपनी साइंस बुक का चैप्टर 4 रीड कर रहे थे. चैप्टर 4 में हमने पढ़ा था एडॉप्टेशन इन एनिमल्स, जिसमें हमने नीड ऑफ एडॉप्टेशन की बात कर ली थी. एडॉप्टेशन एंड हैबिटेट पढ़ लिया था. इसके बाद में हमने 5 कैटेगरीज थी जिनके बारे में पढ़ लिया था, जिनमें लैंड एनिमल्स यानी कि टेरेस्ट्रियल एनिमल्स, एरोबियल एनिमल्स, वाटर और एक्वेटिक एनिमल्स, एम्फीबियंस और एरियल एनिमल्स की बात की थी. आज हम बात करेंगे एडॉप्टेशन टू द काइंड ऑफ फूड ईटन. आज हम बात करने वाले हैं एडॉप्टेशन काइंड ऑफ फूड को लेकर के. मीन्स अलग अलग एनिमल्स अलग अलग फूड खाते हैं, तो उनके लिए जो एडॉप्टेशन काइंड है वो क्या है और कैसे है. आइए देखते हैं, चैप्टर रीड करते हैं. ओपन पेज नंबर 44 एंड स्टार्ट रीडिंग. Every living thing need energy in order to live. हर लिविंग थिंग को एनर्जी चाहिए होती है जीने के लिए. एनिमल्स रन, जंप, मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर इन सर्च ऑफ फूड एंड शेल्टर. एक एनिमल्स जो होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह रन करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं फूड और शेल्टर की खोज में. दे नीड एनर्जी टू डू ऑल दियर एक्टिविटीज़. उन्हें एनर्जी चाहिए होती है अपनी सारी एक्टिविटीज़ करने के लिए. फॉर दिस एनिमल नीड टू ईट. इसके लिए एनिमल्स को कुछ खाने को चाहिए. फूड प्रोवाइड देम एनर्जी एंड न्यूट्रिशन नेसेसरी फॉर हेल्दी ग्रोथ. जैसे हमारे लिए फूड ज़रूरी है एनर्जी और न्यूट्रिशंस के लिए, वैसे ही उनके लिए भी एनर्जी और न्यूट्रिशंस नेसेसरी है प्रॉपर ग्रोथ के लिए. हैव यू एवर सीन अ लॉयन ईटिंग ग्रास और अ गोट ईटिंग मीट. क्या आपने कभी देखा है कि लॉयन घास खाता हो या गोट जो है वो मीट खा रही हो? नहीं, आपने ऐसा नहीं देखा होगा. पिजन्स नेवर ईट फ्लैश एंड क्रोज नेवर ईट मिल्क. काउज नेवर ईट मिल्क. पिजन्स कभी भी फ्लैश नहीं खाती और काउज कभी मीट नहीं खाते. आप सबको ये बात पता है. हाउ डू दीज एनिमल्स नॉट ईट ऑल काइंड ऑफ फूड. क्यों सारे एनिमल्स हर तरीके का फूड नहीं खाते? इट इज़ बिकॉज डिफरेंट एनिमल्स हैव डिफरेंट फूड हैबिट्स. इसलिए ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर अलग अलग एनिमल्स की अलग अलग फूड हैबिट्स होती हैं. अकॉर्डिंग टू द फूड दे ईट, डिफरेंट एनिमल्स हैव डिफरेंट काइंड ऑफ टीथ. जिस तरीके का ये फूड खाते हैं उस टाइप्स के इनके पास में टेथ भी होते हैं. आइए देखते हैं हमारा फर्स्ट कैटेगरी क्या है. हमारा फर्स्ट कैटेगरी है हर्बीवोरस. हर्बीवोरस वो एनिमल्स जो कि ग्रीन लीव्स या प्लांट्स को खाते हैं, उनको हम बोलते हैं हर्बीवोरस. आइए इनके बारे में डिटेल वाइज स्टडी करते हैं और इनके टिप्स कैसे होते हैं ये भी देखते हैं. एनिमल्स दैट ईट ओनली प्लांट्स आर कॉल्ड हर्बीवोरस. एनिमल्स जो केवल प्लांट ईट करते हैं उन्हें हम हर्बीवोरस कहते हैं या हर्बीवोर्स कहते हैं. एग्जाम्पल काउ, गोट, शिप, जिराफ, एलिफेंट एटसेट्रा. ये सारे एग्जाम्पल्स हैं हर्बीवोरस एनिमल्स के. द टीथ ऑफ हर्बीवोरस आर स्ट्रॉन्ग, ब्रॉड एंड फ्लैट. टीथ ऑफ हर्बीवोरस कैसे होते हैं? स्ट्रॉन्ग होते हैं, ब्रॉड होते हैं और फ्लैट होते हैं. दे अलाउ देम टू ईजिली बाइट एंड च्यू द ग्रास ऑफ लीव्स. ये उनको अलाउ कराते हैं ईजिली च्यू करने के लिए या बाइट करने के लिए, काटने के लिए क्या, ग्रास और लीव्स को. कॉर्निवोरस. कॉर्निवोरस कौन से एनिमल्स होते हैं? आइए अब इनके बारे में पढ़ते हैं. कॉर्निवोरस एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो फ्लैश खाते हैं. एनिमल्स दैट ईट द फ्लैश ऑफ अदर्स एनिमल इज कॉल्ड कॉर्निवोरस एनिमल्स और कॉर्निवोर्स. एनिमल्स जो कि दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं उन्हें हम बोलते हैं कॉर्निवोरस एनिमल्स. लायन, वुल्फ, कैट, स्नेक, लेजर्ड, क्रोकोडाइल एंड डॉल्फिन्स आर सम कॉर्निवोरस एनिमल्स. ये एग्जाम्पल्स हैं आपके कॉर्निवोरस एनिमल्स के. द टीथ ऑफ कॉर्निवोरस एनिमल्स आर शार्प एंड अलाउ देम टू टीयर द फ्लैश. इनके टीथ कैसे होते हैं? शार्प होते हैं ताकि ये फ्लैश को आराम से टीयर कर सके. बर्ड लाइक द आउल एंड द वल्चर आर कॉर्निवोरस. बर्ड्स में कॉर्निवोरस एनिमल्स, बर्ड्स कौन कौन सी होती हैं? आउल और वल्चर आर कॉर्निवोरस.
They have a sharp and long, strong beaks and claws to catch and eat small एनिमल्स लाइक रैट, मोल्स एट्सेट्रा. इनके पास में क्या होता है, बीक्स, स्ट्रॉन्ग बीक्स होती है और क्रॉल्स होता है, जिसकी वजह से वो छोटे एनिमल्स जैसे रैट, मोल्स को पकड़ करके खा सकती हैं. ईगल्स आर ऑल्सो कॉर्निवोरस. ईगल्स भी कॉर्निवोरस होती हैं. इट फ्लाइज हाई इन द स्काई लुकिंग फॉर एनिमल्स सच एज रैबिट. ये ऊंची उड़ान उड़ती हैं ताकि वो देख सकें कि रैबिट कहाँ है, मीन्स रैबिट जैसे एनिमल्स कहाँ हैं, और वो उनको पकड़ के खा सकें. नेक्स्ट कैटेगरी है हमारी ऑमनीवोरस. ऑमनीवोरस वो एनिमल्स जो क्या करते हैं, प्लांट और फ्लश दोनों खाते हैं. ऐसे एनिमल्स क्या कहलाते हैं, ऑमनीवोरस एनिमल्स. आइए देखते हैं कि इनके टीथ कैसे होते हैं. एनिमल्स दैट ईट बोथ प्लांट एंड फ्लश आर ऑफ अदर एनिमल्स आर कॉल्ड ऑमनीवोरस एनिमल्स या ऑमनीवोर्स. वो एनिमल्स जो फ्लश और क्या प्लांट्स दोनों को खाते हैं उनको हम ऑमनीवोरस एनिमल्स या ऑमनीवोर्स कहते हैं. ह्यूमंस, बियर, फॉक्स एंड क्रोज आर ऑमनीवोरस. ये कैसे हैं एनिमल्स हैं, ये ऑमनीवोरस होते हैं. दीज एनिमल्स हैव अ कंबाइंड टीयरिंग, बाइटिंग एंड ग्राइंडिंग टिथ्स. इनके पास में कंबाइंड टिथ होते हैं जिनसे वो टीयर भी कर सकते हैं, बाइट भी कर सकते हैं और ग्राइंड भी कर सकते हैं. इनके टिथ जो हैं वो ऑल कैटेगरीज को कंबाइंड करके होते हैं. बर्ड्स लाइक स्पैरो, हैन, पीकॉक आर ऑल्सो ऑमनीवोरस. बर्ड्स, ये सारी बर्ड्स जो हैं ये भी ऑमनीवोरस होती हैं. दे डू नॉट हैव अ टिथ इंस्टेंट, दे हैव अ शार्प एंड लॉन्ग बीक्स. इनके पास में टिथ, इन बर्ड्स के पास में टिथ नहीं होती, इनके पास में शार्प बीक्स होती है. ओके, तो आई होप आपको समझ में आए होंगे कि एनिमल्स की कैटेगरी क्या क्या है, फूड ईटिंग कैटेगरीज क्या क्या होती हैं. तो फर्स्ट आता है हर्बीवोरस, सेकंड है कार्निवोरस एंड थर्ड है ऑमनीवोरस. कंसर्न्स एंड केयर फॉर एनिमल्स. कंसर्न्स एंड केयर फॉर एनिमल्स, इनमें क्या क्या होता है, एनिमल्स को अगर आप प्रॉपरली ट्रीट करेंगे, उनको क्या कंसर्न देंगे, केयर करेंगे, तो वो कभी भी आपके लिए हार्मफुल नहीं होंगे. आइए देखते हैं इसमें क्या है. एनिमल्स आर वंडरफुल पार्ट ऑफ आवर लिविंग्स. दे ब्रिंग्स अस अ लॉट्स ऑफ जॉय एंड मेक अस लाफ. एनिमल्स हेल्प द प्लांट टू ग्रो. मैनी एनिमल्स एंड बर्ड्स ईट फ्रूट्स एंड passes द सीड in their droppings undigested. These seeds often germinate a new plant. Similarly, herbivorous depends on plants for food. Further, carnivorous depends on herbivorous foods. Therefore, thereby forming a food chain in nature. If any one of the animal goes missing in the chain, it will be upset the balance of nature. इसमें ये आपसे बता रहा है, आप देखिए अब इतने में क्या कह रहा है, आपसे बता रहा है कि अगर एनिमल्स जो हैं वो वंडरफुल पार्ट ऑफ लाइफ हैं. एनिमल्स कैसे हैं, बहुत ही अच्छी पार्ट, एक हमारे पार्ट ऑफ लाइफ की हैं. इससे, इनकी वजह से हमें क्या मिलता है, जॉय और लाफिंग की एक वजह मिलती है. एनिमल्स क्या करते हैं, प्लांट्स को ग्रो करने में हेल्प करते हैं. बर्ड्स जो होती हैं, कुछ बर्ड्स ऐसी होती हैं जो फ्रूट्स को खा करके और उनके सीड्स को नीचे जो ड्रॉप करती हैं, उनकी वजह से एक नया कोई भी पौधा जर्मिनेट हो सकता है, कोई नई कैटेगरी ऑफ प्लांट वो जर्मिनेट करती हैं, पैदा करती हैं. सिमिलरली हर्बीवोरस एनिमल्स जो हैं वो डिपेंड होते हैं प्लांट्स पे, और कॉमनीवोरस जो होते हैं वो हर्बीवोरस पे डिपेंड होते हैं अपने फूड के लिए. इसी तरीके से ये नेचर की फूड चेन बनी चली जा रही है. और अगर इनमें से अगर एक भी चीज़ मिस हो गई तो पूरा का पूरा नेचर मिसमैच हो जाएगा, पूरा का पूरा नेचर जो है वो इम्बैलेंस्ड हो जाएगा. अ गवर्नमेंट इज़ नाउ taking several steps to protect animals. गवर्नमेंट क्या कर रही है, बहुत से several steps ले रही है एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए.
किलिंग ऑफ सेवरल एनिमल्स आर नॉट अलाउड, कुछ एनिमल्स को मारना अलाउड नहीं है. वाइल्ड लाइफ पार्क्स हैव बीन मेड टू प्रोटेक्ट देम, प्रोटेक्ट एनिमल्स सच एज टाइगर्स. वाइल्ड लाइफ पार्क्स बनाए जा रहे हैं, बड़े बड़े पार्क्स जो कि वाइल्ड एनिमल्स को रखने के लिए, लाइक लायन है, टाइगर है, इनको रखने के लिए वाइल्ड लाइफ पार्क्स भी बनाए जाते हैं. हमें वी शुड अडॉप्ट द फॉलोइंग और टू टेक केयर ऑफ द एनिमल्स. हमें कुछ चीज़ों को अडॉप्ट करना चाहिए जिनसे हम उनकी केयर कर सकते हैं. हमें उन्हें कभी भी चिढ़ाना या हिट करना नहीं चाहिए. हमें, अगर हमारे यहाँ डॉग है तो उसको रेगुलरली क्लीन करते रहना चाहिए और उसको क्लीन फूड देना चाहिए, वाटर देना चाहिए. हर चीज़ हमें क्लीन तरीके से उसको देनी चाहिए, साफ़ सफाई के साथ में करनी चाहिए. और उनके शेल्टर्स को नियर बाई में या रेगुलर विजिट पे लेके जाते रहना चाहिए. ठीक है, जहाँ वो हैं वहाँ से उनको रेगुलर विजिट पे लेते जाना चाहिए. और ट्रीज़ को कभी कट नहीं करना चाहिए, इससे उनके घर, लाइक बर्ड्स हैं और सारे हैं एरोबियल्स एनिमल्स हैं, वो सब कहाँ रहेंगे. इसलिए हमें अपने ट्रीज़ को भी कोशिश करना चाहिए कि कम से कम कट करें. आइए देखते हैं इसके बाद में आपका कॉपी वर्क क्या था. कॉपी वर्क में आपको कीवर्ड्स करने हैं. सबसे पहले आप यहाँ डालेंगे चैप्टर नंबर और फिर यहाँ लिखेंगे चैप्टर का नेम. उसके बाद में आप ये कीवर्ड्स अपनी कॉपी में करेंगे. नेक्स्ट आपके बुकवर्क की अगर हम बात करें तो बुकवर्क में फर्स्ट बुकवर्क है आपका चूज द करेक्ट ऑप्शंस. द नेचुरल होम ऑफ एनिमल इज, नेचुरल होम ऑफ एनिमल्स हैबिटेट कहलाता है. नेक्स्ट है आपका सी टर्टल्स स्पेंड ऑलमोस्ट ऑफ देयर टाइम इन वाटर. इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है द डैश चेंज द कलर ऑफ इट्स फर टू मैच द कलर ऑफ सराउंडिंग्स. बच्चों इसमें आपकी बुक में एक प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है. आप कोई भी एक ऑप्शन कट करके वहाँ लिख लेंगे चमेलियंस और चमेलियंस को टिक कर देंगे, क्योंकि चमेलियंस ही ऐसा एनिमल है जो अपना कलर चेंज करता रहता है. ओनली मैमल दैट हैव अ कैपेबिलिटी ऑफ कॉन्टिन्यूअस फ्लाइंग इज बैट. ठीक है, बैट के पास में ही एक ऐसा है जो फ्लाई कर सकता है. मैमल्स में एक ही एनिमल्स ऐसा है जो फ्लाई कर सकता है, वो है बैट. नेक्स्ट है आपका आर्कटिक टर्न इज एन शोज माइग्रेशन. माइग्रेशन को वो शो करती है. इसके बाद में आपका फिल इन द ब्लैंक्स है. तो फर्स्ट फिल इन द ब्लैंक्स में आप भरेंगे मैनी एरोबियल्स एनिमल्स हैव अ लॉन्ग लिम्स. क्या होता है एरोबियल एनिमल्स के पास में? लॉन्ग लिम्स होती है. फेमिंगो इज अ बर्ड have a capability to drink hot water in a boiling temperature. Boiling temperature approach करने के बाद में भी वो पानी को पी सकती हैं. Flamingo have a capability of drinking hot water. Turtle shells look like a rock. Turtles की सेल कैसी दिखती है? एक रॉक के जैसी दिखती है और वो अपना हेड और लेग को इंसाइड कर सकते हैं उसके. Dragon flies can beat their wings through together and separately. Okay, ड्रैगन फ्लाइज जो हैं वो क्या कर सकती हैं? अपनी विंग्स को टुगेदर और सेपरेट भी कर सकती हैं. नेक्स्ट है आपका कैमोफुगल्स इज द एबिलिटी टू ब्लेंड इनटू द सराउंडिंग ऑफ एनवायरमेंट. A swimming fish will have a streamed body to allow water to easily pass over it. नेक्स्ट इसके बाद में आपका ट्रू फॉल्स है. फर्स्ट ट्रू, सेकंड फॉल्स, थर्ड ट्रू, फोर्थ फॉल्स एंड फिफ्थ ट्रू. इसके बाद आपको मैचिंग करनी है. मैचिंग आपको मैंने करके दी हुई है. इसको सबको आपको अपनी बुक में फिल आउट करना है. कल मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स करवाऊंगी. आज के लिए इतना ही. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.